नमस्कार सोशल मीडियावर शेतकऱ्यांच्या आंदोलनाची चर्चा सुरू आहे हे, हे अनेक ट्विट आणि अने व्हिडिओ मधून समोर आले आहे दैनिक जागरणामध्ये असेही स्पष्ट करण्यात आले आहे की शेतकऱ्यांच्या विरोधामुळे दिल्ली आणि अजहर कलम एकशे चव्वेचाळीस लागू करण्यात आले असून ट्रक ट्रॅक्टर ट्रॉलीच्या प्रवेशावर बंदी घालण्यात आली आहे तेरा फरवरीला दिल्लीत शेतकरी संघटना आंदोलनासाठी सज्ज पंजाब आणि हरियाणाची सीमा सील करण्यात आली आहे या आंदोलनाला शेतकऱ्यांनी चलो दिल्ली असे नाव दिले आहे पंजाब हरियाणा आणि उत्तर शेतकऱ्यांनी किमान आधारभूत किंमत एम एस पी हमी देण्यासाठी कायदा बनवण्याविरोधात देशव्यापी आंदोलनाची पूर्ण तयारी केली आहे शेतकरी संघटना आपल्या मागण्यांसाठी केंद्रावर दबाव आणण्यासाठी तेरा फरवरीला दिल्लीतील आंदोलन करणार आहेत आहेत यासाठी ते रस्त्यावर उतरत पंजाब हरियाणा आणि उत्तर प्रदेश येथील शेतकरी तेरा फेब्रुवारीला दिल्लीला जाण्यासाठी सज्ज आहेत दोन हजार एकवीसच्या आंदोलनाप्रमाणेच यावेळीही शेतकरी आपल्या मागण्यांसाठी आंदोलनास उतरले असून किमान आधारभूत किंमतीच्या हमी भावात कायदा करावा यासह अन्य मागण्या मान्य व्हाव्यात यासाठी ते आंदोलन पुकारत आहेत शेतकऱ्यांचे आंदोलन या पार्श्वभूमीवर दिल्ली राज्याच्या सीमेवर कडेकोट सुरक्षा व्यवस्था ठेवण्यात आली आहे पूर्ण रिपोर्ट पहा किसान मजदूर मोर्चे का अकॉर्डिंग तैयारी बहुत पूरे देश भर से हर हर सूबे से तमिलनाडु से केरला से बिहार से मध्य प्रदेश से हरियाणा से पंजाब से राजस्थान से सभी पूरे प्रदेश से किसान कल करोड़ों करोड़ों कुछ करेंगे आज हम लोग यहाँ ब्यास से रवाना होकर फतेहगढ़ साहब में स्टे करेंगे मीटिंग के बाद आगे निर्णय करेंगे क्या मांगे रहेगी देखिए मांगे वही है एमएसपी खरीद की गारंटी का कानून बनाएं डॉक्टर स्वामीनाथन कमीशन की रिपोर्ट के अनुसार फसलों के दाम दें गन्ने को भी सी टू हंड्रेड के साथ जोड़ दें और उसी के साथ जो लखीमपुर खीरी का इंसाफ मिलना चाहिए सब केस वापस होने चाहिए बिजली संशोधन बिल वापस लिया जाना चाहिए और पोल्यूशन एक्ट से खेती बाहर निकले मनरेगा दो सौ दिन चले 700 सौ रुपया उनकी दिहाड़ी हो आदिवासियों को जो संविधान की पांचवी सूची उसको लागू किया जाना चाह चाहिए फसली बीमा योजना सरकार अपने दम पर करे इसी इसी तरह से जब 60 साल का किसान हो जाता है तो उनको किसान और खेत मजदूर को दस हज़ार रुपया प्रति महीना पेंशन मिलनी चाहिए भारत विश्व भारत संस्था थे खेती को बाहर लेकर आए इन सब मांगों को लेकर आंदोलन को क्या अपील करेंगे देखिये बिल्कुल दुर्भाग्य की बात है देश के किसान मजदूर को जो है वो एंटी नेशनल बोला जा रहा है ऐसा कहना उचित नहीं हम देश के वासी हैं यहाँ देश के रहने वाले हम तो देश के प्रधानमंत्री से ये देश लोकतांत्रिक है हम अपनी बात कहने जा रहे हैं कि हमारी पचहत्तर सालों से किसी ने बात नहीं सुनी जो आपने पिछले आंदोलन में हमें चिट्ठी लिखी थी उनको भी इम्प्लीमेंट नहीं इस किया इसमें हमारा कोई तो ये दुर्भाग्य है इस तरह का बोला जाए रहा को ना जा। बिल, बिल्कुल कोई भी नहीं ऐसा देखो पीसफुली तरीके से सबने चलना है शांतमय रहना है सरकार से हम मांगे मनवाने जा रहे हैं हमारा और कोई उद्देश्य थोड़े ना है तो सब समझदार है हमारी जूनियन सो बहुत है सब बहुत समझदार हमारा जुआ है सभी लोग हमारे बहुत सीरियस जाता तो कैसा विरोध देखिए वो मौके के हिसाब से अभी तो मीटिंग होनी आज इस तरह की बातें अभी तो उचित नहीं है मीटिंग के बाद करेंगे निर्णय